हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज हम बना रहे हैं बच्चों के लिए, बड़ों के लिए दूध यानी जिसको खांसी चलती है, सर्दी है, जुकाम है, उसके लिए घरेलू नुस्खे। इसके लिए हमने दूध लिया है, ये लिया है हमने 4 लोगों के लिए दूध। 2 गिलास दूध होगा लगभग, और इसको उबालने के लिए रख दिया। देखिए उधर दूध उबल रहा है और इधर मैंने खजूर के कुछ खजूर ली है, इसके बीज निकाल लिए हैं, इसके टुकड़े करिए। देखिए दूध उबल जाएगा तो ये खजूर के जो टुकड़े हैं दूध में हम डालेंगे। मैं बताती हूँ, ये लोकल मार्केट में कहीं पे भी मिल जाएगा आपको। ऐसी होती है खजूर ना, गीली है, इसको सिर्फ ऐसे दोनों हाथ से ऐसे दबा के, ये देखिए कितने आसानी से बीज निकल गया और हाथ से टुकड़े कर लिए ऐसे। अब देखिए दूध भी उबल चुका है। दूध उबल गया है, अब इसमें हम खजूर के टुकड़े डालेंगे। इसके साथ में थोड़ी सी चीनी डालेंगे, हल्की सी 1 चम्मच, 1 या 1.5 चम्मच चीनी डालेंगे बस। देखिए मैंने 1.5 चम्मच डाली है। इसके बाद दूध उबल जाएगा, उसके बाद हम डालेंगे हल्दी पाउडर। इन सब चीजों को अच्छे से उबाल आने तक, मतलब अच्छे से उबालने देना है। दूध थोड़ा सा गाढ़ा होने देना है, ताकि ये जो भी हम डाल रहे हैं इसमें, तो अच्छे से थोड़ा सा गल जाए और दूध में आ जाए उसके। उसके बाद हम थोड़ी सी हल्दी डालेंगे। देखिए छोटा चम्मच है, आधा, बस इतना। इसको अच्छे से बॉईल होने देंगे। देखिए इसे बॉईल होने देना है, और ये रात में पीना है सोने के समय। इसके ऊपर कोई पानी वगैरह कुछ भी नहीं लेना, इससे खांसी भी ठीक हो जाती है और जो सर्दी जुकाम है उसमें भी आराम मिलता है। देखिए दूध हमारा रेडी हो गया, आपको बताती हूँ। ये हो गया दूध रेडी। अब इसको थोड़ा कुनकुना ही बच्चे को, ताकि इसे जो गले में खटास वगैरह भी रहती है ना, तो सब साफ ना।